चाचा चेक करो गाइस, ये भाई बोल रहे हैं मैन के लाओ। गाइस अगर आप बोर हो रहे हो तो आप इंटरटेन होने यहाँ भी आ सकते हैं। हाँ जी गाइस, कैसे हैं आप? आज हमारा पहला व्लॉग और हम ड्राइव करने लगे हैं 150, इसीलिए हमने कैमरा लगाया हुआ। भाई रिश्वत लेते हुए पकड़वा देंगे। तो अभी जी इसकी फुल टाइम रैश ड्राइव करनी है। पिंडी बॉय एलिसिया करते हैं फर्स्ट ही व्लॉग में टू। तो गाइस कोशिश तो करूँगा कि आप लोग बोर ना हो। ये देखिए डेचका आ गया चावलों का फुल टाइम एंड सेवंडी की तरह चला रहे हैं, बजेंगे भी सेवंडी की तरह। ए भाई हमारी पाक आर्मी आ क्या हुआ? ओहो फिलहाल चलान असी भी मोड़ने लगे था, पेड़ तक अच्छा जी। तो आपने गालियाँ नहीं देनी कमेंट में सबसे पहले, क्योंकि जिसकी बकवास मैं कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो ये राइट से निकलते हैं फिर ध्यान देवा जी। तो चाचा आ गया, चाचा साइकिल लगा अच्छा जी गाइस, तो हम चले गए थे रॉन्ग वे पे। फिर ब्लॉग के चक्कर में हमने माज भाई ने याद कराया है कि ब्रो वो रोड तो है बंद, तो यहाँ आपने नहीं देखना है, यहाँ आपने नजरें नीचे कर लेनी है। गोवा वाले बीच में ठंडी ठंडी बियर पियेंगे दोनों आंखें मीच के। गोवा वी आर कमिंग ऑन 150। तो आज ये राज नहीं मुक रहा, हमें निकलना पड़ेगा डब्बे में जा। ओहो ओहो ओ भाई अरे भाई बहुत ही कंजेस्टेड एरिया इन पहाड़ों में, ऊंचा बहुत ऊंचा। नो पार्किंग के बोर्ड में घुसाते हुए गेयर डाउन हो गया। ये तो अभी हैवी ड्राइवर हो जाती। भाई साहब फुल टाइम पेश कराते हुए ये चेक करें गाइस, अगर आप बोर हो रहे हो तो आप इंटरटेन होने यहाँ भी आ सकते हैं। चलो जब आपको थोड़ी सी ड्राइव दिखाने की कोशिश करते हैं, उस दौरान अगर हमारी आवाज़ की हम किसी में आवाज़ गए, रेस्ट्रिक्शन अलाउड। फुल टाइम हैवी ड्राइव चल रही है भाई। 4 से है इसका डंड मारते हैं, पैसे पहले पूरे हो जाए। गाइस यहाँ बड़े मज़े की आवाज़ आती है वाली, एक मिनट ये टुक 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 हमारी आई नहीं रही गाड़ियों की आती। दर ओह गलत आ गए हम। जाने दे नहीं है यूँ जाना। नहीं इधर से जा कभी के वो आगे से भी आई ना। ये ठीक है, ये रोंग में मारेंगे डायरेक्ट हम। ये देखो ऐसे टी चाचा चेक करो गाइस, ये भाई बोल रहे हैं मैं इनके लगा के चाची चाचे के आगे लगा दे अभी। गाइस इधर डालने हैं ट्रेल बना ले। ट्रेल मौत का खेल होगा, ज़बरदस्त मौत का खेल होगा। तो अभी ये आ गया जी हमारा पार्ल कॉन्टिनेंटल द फेमस पीसी होटल, और अभी हमने जाना है वहाँ। 4CSD के सारे रोंग वे आ रहे बहन के सुतरी के। चलो खैर माफ़ कर देते हैं, असल में अंडर कंस्ट्रक्शन है ना। ये FX जा रही है पाइप लेके फुल टाइम भाई। हाँ वे फुल टाइम मौत का खेल हो रहा है, हर तरह से ट्रैफिक आ रही है।
गाड़ी है प्यारा बोलो गाइस। अच्छा हेलमेट पहनने का एक नुकसान ये पीछे की नहीं समझ आती, आगे आप फुल टाइम ड्राइवर बन जाते होते पुलिस वाले वार्डन वाले तो हम फिर भी जा सकते हैं, ये इन्होंने खुद ही इशारा दे दिया। हाँ नहीं नो होने के साथ लगाएंगे नो। होने वाले भाई को गर्मी लगी हुई है फुल टाइम वाला तो जोड़ रहा था, लेकिन उसकी बैट की बकरी है, हमारी भी बैट की थी भाई, मेरी खास तौर पे। ओ आगे भाई फुल टाइम आगे। ये आ गया जी हमारा CSD। अभी इसके अंदर को बढ़ेंगे हम और यहाँ पे अभी हमें बंद करना पड़ेगा कैमरा, वरना वो हमारा कैमरा निकाल देंगे, आर्मी रेस्ट्रिक्शन। तो इधर हम करते हैं इसको